everyone, welcome to the science class of Super 30 Medical. In previous video we studied about animal nutrition and its various steps. So in this video, first we will talk about a small topic given in your book, why do we get hiccups. तो पहले हम इस छोटे से टॉपिक को देख लेंगे, why do we get hiccups. हमें हिचकियां क्यों आती हैं? तो जैसे ही हम खाना खाते हैं, फूड हमारे गले से होता हुआ अंदर जाता है, यहाँ से नॉस्ट्रिल के लिए एक पाइप आती है और यहाँ से नाक से हमारी एक पाइप आ रही है, ये माउथ वाला है. तो एयर और फूड के लिए ये कॉमन पैसेज हो गया फेरिंग्स, और इसके बाद से यहाँ से विंड पाइप और फूड पाइप अलग अलग होती हैं. ये फूड पाइप जिसको ईसोफेगस कहा जाता है, और ये विंड पाइप जिसको ट्रैकिया कहा जाता है. तो ये ट्रैकिया हो गया, यहाँ से अलग हो गया, और ये ईसोफेगस फूड पाइप अलग हो गया. तो इनको अलग अलग करने के लिए यहाँ पे कार्टिलेज की फ्लैट पीस पाई जाती है जो कि इनको अलग अलग करती है. अब जैसे ही हम भोजन को निगलते हैं, मतलब भोजन यहाँ से नीचे आता है, तो ये पीस ऐसे मुड़ के इस पे आके कवर कर देता है ताकि फूड ट्रैकिया में न जाए, विंड पाइप में न जाए. तो जब भी हम फूड को निगलते हैं तो ये आके ऐसे इसको कवर कर देता है, जिससे कि फूड यहाँ से होते हुए फूड पाइप में चला जाता है, न कि ट्रैकिया में आता है. तो जब कभी भी हम जल्दी जल्दी खाना खाते हैं या फिर खाना खाते समय बहुत ज्यादा बात करते हैं, तो ये कवर नहीं कर पाता है, तभी भी हम फूड को निगल लेते हैं, जिससे कि फूड ट्रैकिया में एंट्री कर जाता है. अब फूड विंड पाइप में आ गया तो चोक करेगा, हमारी एयर की पैसेज को रोकेगा, तो इसीलिए हमें बार बार हिचकी आती है, जिससे कि फूड का वो पार्टिकल बाहर निकल सके. और इसको निकालने में कफिंग हमारी सहायता करती है, मतलब कि जब हमें खांसी आती है तो फूड पार्टिकल यहाँ से निकलकर फूड पाइप में चला जाता है. तो इस तरह से हमें हिचकी आती है. जब भी कोई फूड पार्टिकल हमारे ट्रैकिया में चला जाता है तो वो एयर के पासेज को ब्लॉक करता है, जिससे कि एक साउंड प्रोड्यूस होती है जिसे हम हिचकी कहते हैं. सो अब हम लोग देखेंगे टीथ के बारे में, जो आपकी बुक का अगला टॉपिक है. टीथ मतलब दांत. दांत के बारे में सभी लोग जानते हैं. ये हमारे फूड को फिजिकली डाइजेस्ट करने का काम करता है. च्यू और ग्राइंड करके उसको छोटे छोटे पार्टिकल्स में कन्वर्ट कर देता है, जिससे कि उसका डाइजेशन आसानी से हो सके. तो हमारे टीथ के 4 टाइप्स होते हैं. फर्स्ट टाइप इंसीजर्स. इंसीजर्स जो आगे के 2 दांत होते हैं, इंसीजर्स कहलाते हैं. सेकंड है कैनाइन. थर्ड है प्रीमोलर्स, और फोर्थ है मोलर्स. अब अगर हम एक जॉ की बात करें, मान लीजिए हमारे मुंह का निचला हिस्सा है, तो इसमें यहाँ पे इंसीजर्स पाए जाएंगे. 4 इंसीजर्स होंगे. फिर यहाँ पे कैनाइन पाया जाएगा, उसके बाद से प्रीमोलर्स, और फिर मोलर्स. तो अगर आधे में से देखा जाए तो इधर 2 इंसीजर्स हो गए, 1 कैनाइन हो गया, 2 प्रीमोलर हो गए, और 3 मोलर हो गए. एडल्ट में इस तरह से नीचे 16 टूथ पाए जाते हैं. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. तो ये 16 लोअर जॉ में हो गए, 16 अपर जॉ में हो गए. तो इस तरह से टोटल 32 टीथ होते हैं. अब इसमें एक एक का फंक्शन पढ़ लेते हैं. इंसीजर्स का फंक्शन होता है बाइटिंग और कटिंग के लिए. ये काटने के लिए काम करते हैं. आगे के जो दांत होते हैं वो चीजों को काटने के लिए काम करते हैं. फिर कैनाइन फाड़ने के लिए, पियर्सिंग एंड टीयरिंग काटने या फाड़ने के लिए काम करते हैं. प्रीमोलर्स ग्राइंडिंग के लिए, चीविंग के लिए, चीविंग एंड ग्राइंडिंग.
मोलर्स का भी यही काम होता है, चीविंग एंड ग्राइंडिंग। तो ये फंक्शन है हमारे टीथ का। ह्यूमन बींग्स में दांतों के 2 सेट ग्रो होते हैं। फर्स्ट सेट मिल्क टीथ कहलाता है, जो कि बच्चों में होता है, और ये मिल्क टीथ औसतन 6 से 8 साल में गिरने शुरू हो जाते हैं, 6 to 8 ईयर्स। जब बच्चों की एज 6 से 8 ईयर्स की होती है तो उनके मिल्क टीथ गिरना शुरू हो जाते हैं और उनकी जगह परमानेंट टीथ ग्रो करने शुरू हो जाते हैं। तो इस तरह से ह्यूमंस में 2 टीथ सेट पाए जाते हैं, मिल्क टीथ और परमानेंट टीथ। और मिल्क टीथ के बाद जब परमानेंट टीथ ग्रो करते हैं तो वो ओल्ड एज तक रहते हैं। अगर परमानेंट टीथ गिर जाते हैं तो उनकी जगह नए दांत नहीं उगते हैं। सो दीज वर मिल्क टीथ एंड परमानेंट टीथ। नेक्स्ट टॉपिक टूथ डिके वी विल स्टडी इन नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू। For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.